سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد رضي الله عنهم ورضوا عنه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الحمد لله اللہ تعالیٰ کا بہت فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب بندوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہمیشہ ہمیں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جو نعمتیں اللہ نے دی ہیں انہیں بار بار یاد رکھیں نہ کہ ان نعمتوں پہ نگاہ رکھیں جن سے اللہ تبارک و تعالی نے اپنی مصلحت صحیحہ کی بنا پر ہمیں محروم رکھا ہے۔ عموماً ایسے ہوتا ہے کہ ہم ان نعمتوں کو دیکھتے ہیں ان پہ غور کرتے ہیں جو ہمیں حاصل نہیں ہیں، اس کا نتیجہ نکلتا ہے کہ زبان پہ شکوہ جاری ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ تو گھر کیوں نہیں دیا، گاڑی کیوں نہیں دی، نوکری کیوں نہیں دی، بچوں کی شادی کیوں نہیں ہو رہی ہے، اور پھر نوجوانوں کے مسائل آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے نظارہ کرنا بھی لیے رنگت ایسی کیوں ہے، نام موٹی کیوں بنا دی، کچھ کیوں بنا دیا، ایسا ہو جاتا تو کتنا اچھا ہوتا ہے، ایسا ہو جاتا تھا۔ اس کے برعکس مسلمان کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں پہ غور و تفکر کرے جو بغیر طلب کیے اسے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی۔ مثال کے طور پہ اللہ نے ہمیں ایک مسلمان گھرانے میں پیدا کروایا، بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے۔ آپ نے اور میں نے طلب تو نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کسی مسلمان گھرانے میں پیدا فرما اور اللہ نے پیدا کر دیا ہوگا تو پھر تو ہم یہ کہتے ہیں طلب کے جواب میں ہے، آنکھ کھلی تو معلوم ہوا ایک مسلمان گھرانے میں ہے۔ پھر انعام در انعام یہ کہ اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کروایا، چاہتا تو کسی اور نبی کی امت میں پیدا فرما دیتے، اور پھر کرم والا کرم کہ اس نے ہمیں اہل محبت میں سے رکھا، اللہ سے بھی محبت کرتے ہیں، رسول سے بھی محبت کرتے ہیں، نہ صرف اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں بلکہ کم و بیش 124,000 انبیاء علیہ السلام سے محبت رکھتے ہیں، اور اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ہم پہ مزید کرم فرمایا کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق رکھنے والی ہر چیز سے محبت کرتے ہیں، حتیٰ کہ نقش نعلین پاک اسے براہ راست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق تو نہیں ہے، نقش کا تعلق ہے نالین سے، کہ نالین کا تعلق ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو اللہ تعالیٰ کا کتنا کرم ہے کہ اس نے ہمیں ایسی اپنے حبیب کی محبت عطا فرمائی کہ جن چیزوں کا نبی سے تعلق ہے ان چیزوں سے بھی کسی کا تعلق ہوتا ہے وہ بھی ہمیں محبوب ہوتی ہے، اور جس کے دل میں اس طرح کا جذبہ ہو وہ گستاخی سے، طعن و تشنیع سے اور اس کے ذریعے اپنی آخرت کی بربادی سے ہمیشہ کے لیے محفوظ رہ جاتا ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، جیسے کہ آج کی آپ نے اس کانفرنس کا موضوع رکھا ہے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کانفرنس، اور یہاں جو مدرسہ چل رہا ہے وہ بھی مدرسہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر ہے، تو اب ہمارے پاس جو نئے بچے ہوتے ہیں وہ مختلف مقامات پر بیٹھتے ہیں، مختلف بیانات سنتے ہیں، آج کل نیٹ بہت زیادہ عام ہو گیا ہے، یوٹیوب پہ چلے گئے وہاں پر ہزاروں کلپس ڈالی گئی ہیں، کوئی بھی کلپ کھول کر دیکھنا شروع ہو گیا، کسی بھی عالم کا بیان سننا شروع ہو گیا، تو بسا اوقات ایسی چیزیں ذہن میں بیٹھ جاتی ہیں، ایسی چیزیں سننے کا موقع مل جاتا ہے کہ جس کی حقیقت، جس کی اصل معلوم نہیں ہوتی، اور ون سائڈ چیز سننے کے بعد انسان اسی غلط گفتگو کو، غلط بات کو، غلط عقیدے کو اپنے ذہن میں بٹھا لیتا ہے اور تباہ برباد ہو جاتا ہے۔
इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, फसअलू अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अगर तुम नहीं जानते तो अहले इल्म से सवाल करो। ये नहीं फरमाया कि नहीं जानते तो कुरान से सवाल करो, नहीं जानते तो हदीस पढ़ लो, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने अवामुन नास को मुकल्लफ बनाया इस बात का कि अगर किसी मसले में तुम्हें कोई डाउट महसूस हो, किसी मसले में तुम अपने इल्म में कमी और कोताही महसूस करो तो अहले इल्म से रुजू करो और उनकी रहनुमाई में फिर अपने अकायद की दुरुस्तगी और अहकाम शरईया अमलिया की तफसील जानने के बाद अपने अमल को बेहतर से बेहतर करो। तो हजरत अली ने मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के सिलसिले में भी मौजूदा दौर में उम्मत ने, ये पहले भी रहे हैं और आजकल भी इस उम्मत में कई गुरोह बन गए हैं। एक गुरोह ऐसा है जो हक पर है, अहले सुन्नत वल जमाअत है और अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु से मोहब्बत रखता है। कुछ लोग ऐसे हैं, ये जमहूर नहीं है, माइनॉरिटी में है, कुछ लोग ऐसे हैं कि जो बाज दलाइल की बिना पर, बाज वजूहात की बिना पर आपसे बुग्ज और कीना रखते हैं। पहले के दो ग्रुप थे लेकिन वो बड़े बड़े अहले तशय्यो एक तरफ थे और अहले सुन्ना एक तरफ थे, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि खुद अहले सुन्ना वल जमात व जमात इनमें भी दो ग्रोह बन गए हैं। एक ग्रोह ऐसा है जो अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की इज्जत और इस्मत की हिफाजत कर रहा है और दूसरा माबल्ला तामो तश्मी का रास्ता इख्तियार कर रहा है। तो याद रखिए कि अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु कोई मामूली सहाबी नहीं है। आप तहकीक के मुताबिक सुलह हुदैबिया के वक्त ईमान ले आए थे, लेकिन आपने अपने ईमान को छुपा कर रखा और फतह मक्का के बाद बाकायदा अपने ईमान का आपने ऐलान फरमाया और फतह मक्का पर बल्कि सुलह हुदैबिया के तो आप उस वक्त ईमान ले आए थे, लेकिन चले जैसे बाद में लिखा कि फतह मक्का के वक्त आप ईमान लेकर आए। ये भी अगर हम गैर तहकीक की कौल कबूल कर ले, फिर भी आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत का शरबत पिया और हालत ईमान में ही आपका दुनिया से विसाल हुआ, दुनिया से आप रुखसत हुए। और यही सहाबी की तारीफ है कि सहाबी उस शख्स को कहते हैं कि जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जाहिरी हयात में अपनी आंखों से देखा या उनकी सुहबत इख्तियार की और फिर इस शख्स का हालत ईमान में ही इंतकाल हो गया, वो सहाबी है। उदाहरण देखें जिसने अपनी जाहिरी जिंदगी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। लिहाजा अगर आज आप और मैं ख्वाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लेते हैं तो मकाम सहाबियत हासिल नहीं होगा। दूसरा ये कि चाहे आंखों से देखा हो चाहे सोहबत अख्तियार की, इसकी कैद इसने लगाई ताकि नाबीना सहाबी भी सहाबी होने में दाखिल हो जाए, जिन्होंने चश्माने जाहिर से ज्यारत तो ना की लेकिन बाकायदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुहबत अख्तियार की। तो इसका मतलब यह हुआ कि जो उस दौर में ईमान ले आए लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ना ज्यारत की और ना आपकी सुहबत हासिल की, वो सहाबी नहीं, वो सहाबी नहीं हो सकते। वैसे तरह नहीं रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो अपनी वालिदा का भी सही रिवायत के मुताबिक अपने वालिदा की खिदमत की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत से महरूम रहे तो वो ताबेईन तो कहलाते हैं लेकिन सहाबी नहीं कहलाते। और आखिरी कैद है कि उन्होंने ज्यारत के बाद हालत ईमान में ही दुनिया से रुख्सत अख्तियार की हो। लिहाजा कुछ ऐसे लोग भी थे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बाकायदा ईमान लाए लेकिन बाद में ईमान से फिर गए, मुनाफिकीन के साथ मिल गए, मुनाफिक हो गए, मुर्तद हो गए, ऐसे भी कुछ है जो हुए तो वो भी सहाबियत से खारिज हुए। तो अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के हक होने, आपके मोहब्बत के काबिल होने और आपके अदब व एहतराम के काबिल होने की सबसे बड़ी दलील ही ये है कि आप अल्लाह के नबी के सहाबी हैं। अब अगर और फरमाइएगा, इल्म अल्लाह तबारक व तआला की सिफत है,
कलाम अल्लाह तबारक व तआला की एक सिफत है। जैसे अल्लाह ताला की जात कदीम है, ऐसे ही उसका इल्म और उसका कलाम यानी सिफात ये भी कदीम है, हमेशा से है। अल्लाह ताला ने कुरान अजीम में फरमाया रज़ी अल्लाहु अन्हु व रदू अन्हु, अल्लाह तबारक व तआला इनसे राजी हो गया और ये अल्लाह से राजी हो गया। मुफस्सिरीन ने बिल इत्तिफाक बयान किया कि यह आयत सहाबा किराम अलैहि रिज़वान के हक में नाजिल हुई है। इसका मतलब यह हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला का यह कलाम तो अजल ही है, अल्लाह ताला अजल से ही जानता है कि किसने आगे क्या क्या करना है, किस सहाबी ने क्या करना है, आपने क्या करना है, मैंने क्या करना है, और जो भी लोग दुनिया में नहीं आए अल्लाह ताला उन्हें भी जानता है वो क्या क्या करेंगे। तो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला ने अपनी हयात तैयबा में जो कुछ करना था ये तो अल्लाह ताला को अजल से ही मालूम है, क्योंकि इल्म अल्लाह की सिफत है और अल्लाह की सिफत कदीम है। और फिर कलाम भी अल्लाह ताला की सिफत है और अल्लाह ने कलाम में क्या फरमाया, अल्लाह इनसे राजी हो गया, वो अल्लाह से राजी हो गया। मालूम यह हुआ कि अजल से ही अल्लाह ताला को पता था कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला क्या क्या करेंगे, इसके बावजूद अल्लाह ताला ने उनके लिए क्या फरमाया, अल्लाह इनसे राजी हो गया, वो अल्लाह से राजी हो गए। तो आप बताइए, जिनसे अल्लाह ताला अजल से ही राजी हो उनसे अगर हम नाराज होंगे तो अल्लाह तबारक व तआला के लानत के मुस्तहक होंगे कि नहीं होंगे। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के बारे में इरशाद फरमाया कि जो इनसे बुग्ज रखे उस पर अल्लाह की लानत है। और ये तमाम सहाबा को शामिल है। तो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला की सहाबियत में किसी को इनकार नहीं है, वो सहाबी रसूल है। जब सहाबी रसूल है तो अल्लाह को मालूम है अजल से ही कि वो क्या क्या करेंगे, उसके बावजूद अल्लाह ताला ने उनके लिए रिजा का ऐलान फरमाया। इसका मतलब है कि रब अपने इन मुकर्रब बंदों के आमाल से वाकिफ था, इस पर भी अल्लाह ताला ने रिजा का ऐलान फरमाया। इसका मतलब यह हुआ कि उनके अगर कोई आमाल बज़ाहिर तारीखी हवालों से किसी को काबिले गिरफ्त नजर भी आए तो ये उनका उनके रब का मामला है। अल्लाह ताला ने उन आमाल को जानने के बावजूद अजल से ही उनसे रिजामंदी का ऐलान फरमा दिया। अब बताइए, अल्लाह ताला उनसे राजी हो, अल्लाह से राजी हो। अब हम बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना वाला किरदार अदा करें कि नहीं हमको अमीर मुआविया ने ये क्यों किया और ये क्यों किया और ये क्यों किया। जैसे बड़ा एतराज किया जाता है कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला ने यजीद को हाकिम क्यों बना दिया था, यजीद के हाथ में खिलाफत क्यों दे दी थी। सवाल यह पैदा होता है कि क्यों दी थी या क्यों नहीं दी थी, ये तो वही बेहतर जानते हैं कि जो उन्हीं के पेशेवर मसाले थी मसलहतें थी वो ज्यादा बेहतर जानते हैं। सवाल यह है कि क्या सहाबी पर यह बदगुमानी करना चाहिए कि उन्होंने नफ्सानी तकाजे के ताबे होकर बेटे को खिलाफत दे दी थी। ये बदगुमानी हराम, आम मुमिन से हराम, चाहे सहाबी रसूल से। और दूसरी बात यह कि अल्लाह तबारक व तआला जानता था कि नहीं जानता था कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला ने यजीद को खिलाफत देंगे। यकीनन जानता है, अजल से जानता था, इसके बावजूद जब अल्लाह तबारक व तआला अपनी रिजा का ऐलान फरमा रहा है तो इसका मतलब यह हुआ कि अल्लाह तआला इस बात को जानने के बावजूद उनसे राजी है। तो फिर हम कौन होते हैं कि ये कहें कि अमीर मुआविया ने क्यों खिलाफत दे दी थी तो हम नाराज होंगे। ये जहालत, हमामत। अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी रसूल है और अल्लाह उनसे राजी है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम के बारे में इरशाद फरमा दिया कि मेरे तमाम सहाबा सितारों की मानिंद है, तुम जिसकी पैरवी करोगे हिदायत पा जाओगे। तो लिहाजा अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी चूंकि सहाबी रसूल है इसलिए जो इनकी पैरवी करेगा वो भी नजात पा जाएगा। हजरत जिब्रील अमीन एक मरतबा तशरीफ लाए और आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज की कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि अमीर मुआविया क्योंकि हमारा कलाम लिखता है इसलिए ये अमीन है। अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कातिब वहयी थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब कुरान नाजिल होता तो कुछ ऐसे मखसूस सहाबा थे जिनको सरकार ने अपने पास रखा हुआ था और वो उसकी वही किताबत करते थे।
सरकार पे आया तो नाजिल हो गया, फरमाते उसको लिख लो, ये दीगर सहाबा के सामने उसको बयान भी करना, और भी सहाबा होते थे वो भी लिख रहे थे, लेकिन बास तो कातिबान वही मशहूर थे, और कातिब वही से बढ़कर मैं कहता हूं इस दुनिया में कोई अमीन नहीं होगा, इसलिए कि उन पर भारी जिम्मेदारी थी कि अल्लाह का कलाम अव्वलन उनके सामने बयान हुआ और उन्होंने आगे बयान करना था, जरा भी जबर दे पेश आगे पीछे कर देते तो क्यामत तक के लिए वही चीज चलती रहती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु पर नकल कुरान के सिलसिले में एतमाद करना, किताबत कुरान के सिलसिले में एतमाद करना साबित करता है कि अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु अमानत की अदायगी के सिलसिले में खाइन नहीं है बल्कि अल्लाह की अता से बहुत बड़े अमीन है। तो जो कातिब वही है और कलाम इलाही की अमानत को अच्छे अंदाज से अदा कर रहा है, आप सोचिए वो खिलाफत की अमानत को गलत मकाम पे कैसे रखेगा। ये तो यजीद की किस्मत और यजीद के अमाल ऐसे थे तो उसके मख में ऐसे मामलात किए, वरना याद रखे जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का विसाल होने लगा तो आपने हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु को नॉमिनेट फरमाया मेरे बाद ये खलीफा होगा। बाद लोगों ने अर्ज की कि हजरत आप क्या कर रहे हैं, आपको मालूम है कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला बड़े जलाली हैं, ये तो बात बात तो दुर्रा निकाल लेते हैं, आप खिलाफत इनको दे रहे हैं आगे मामला क्या होगा। हजरत अबूबकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने फरमाया जब बारे खिलाफत उठाएंगे तो हिल्म बुर्दबारी भी आएगी। ये देखिए ये है दूरस निगाह कि तुम्हारा कहना वजह है कि इनका जलाल है लेकिन जलाल हक के ताबे है, और जब इन पर खिलाफत की जिम्मेदारी आएगी तो और हिम्मत बुर्दबारी आएगा और इनका जलाल आज से इसका ठंडा होगा। यही वजह है कि सहाबा कहते हैं कि उमर फारूक रजी अल्लाह ताला ने कभी जलाल में आते तो जो लोगों की नफ्सियात समझते थे इनके सामने जो कोई अजाब की आयत पढ़ देता तो आपका जलाल एकदम खत्म हो जाता अल्लाह के खौफ की वजह से। तो अब आप थोड़ा से ताल्लुक और रब्त देखिए, यहां उमर फारूक वहां यजीद, यहां अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु वहां अमीर मुआविया, यहां उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में खदशे का इजहार है जी बड़े जलाली हैं, ऐसा ना हो बहुत ज्यादा सख्ती करें। जवाब क्या मिलता है, जब बारे खिलाफत उठाएंगे तो हिम्मत पर दोबारी आ जाएगा। इसका मतलब है कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने वक्ती खदशे को नजरअंदाज किया, हालांकि हकीकतन जलाल मौजूद था लेकिन आपने मुस्तकबिल के बारे में फरमाया कि हमें यकीन है जब बारे खिलाफत उठाएगा तो हिम्मत पर दोबारी आएगा। यही उसी का जद कायम कर लीजिए मेरे मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में कि आपने भी यकीनन सोचा होगा ठीक है कुछ गलत कामों के अंदर है लेकिन बारे खिलाफत उठाएगा, जिम्मेदारी आएगी, हिल पैदा होगा, बुद्धबारी पैदा होगी, अल्लाह का खौफ पैदा होगा क्योंकि दीगर सहाबा दरबार में मौजूद थे तो फिर ये सही तरीके से कार्य खिलाफत चलाएगा। तो लिहाजा हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला पर कोई तान नहीं, इस जिहाद से तो सबसे बड़ा तान ज्यादातर लोग ये करते हैं कि देखे कि ऐसे बेटे को बिठा दिया जिसने इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला को शहीद कर दिया। तो अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला ने अकरबा परवरी की, अकरबा परवरी नहीं, हालात आप देखिए कैसे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर अकदस पे जलवा फरोज है, इमाम हसन रजी अल्लाह ताला ने आए, सरकार ने अपने साथ बिठाया और फरमाया कि ये मेरा वो बेटा है कि अल्लाह तबारक व ताला इसके जरिए मुसलमानों की दो बड़ी जमातों में सुलह करवाएगा। अब हुआ क्या, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के बाद उमर फारूक, आपके बाद हजरत उस्मान, फिर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम हाकिम बने। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु को बेदर्दी के साथ शहीद किया गया। अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु का मुतालबा यह था कि इनके कातिलों को गिरफ्तार किया जाए, उनको सजा दी जाए। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का कहना यह था कि जब कातिल पकड़े जाएंगे तो जरूर सजा देंगे, जब तक प्रूफ नहीं मिलता, सबूत नहीं मिलता, कवी तराइन और दलाइल हासिल नहीं हो जाते हम कैसे किसी को कह दें कि इसने कत्ल किया। लेकिन इस इख्तिलाफ की बिना पर अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु पीछे हट गया, उन्होंने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की बैत नहीं की। अब ये बैत ना करना कोई कल्ब की वजह से नहीं, ये बैत ना करना
किसी अपने जाती इख्तिलाफ की बिना पर नहीं है, बल्कि इसलिए एक खलीफा रसूल शहीद किया गया है, उसके कातिलों को फौरन गिरफ्तार किया जाए, मुतालबा है, एहतजाज है। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का उज़्र जो पेश किया जा रहा है वो बिल्कुल माकूल है, एकदम कैसे पकड़ लें जब तक सबूत नहीं होगा। तो इस पर अमीर मुआविया लेते हुए शाम की तरफ पूछ कर गए, हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से खिलाफत मुंतकिल हुई हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला के पास। उस वक्त फिर अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला ने इमाम हसन, इमाम हुसैन और कैस को शाम में बुलवाया। अगर इनके दरमियान माबेन बुग्ज होता, कीना होता, और ऐसा बुग्ज कीना होता कि एक दूसरे के जान के प्यासे होते तो कभी भी इमाम हसन हुसैन उसके पास उनके पास ना जाता, आप सब तशरीफ ले गए और वहां पर जाकर गुफ्तगु शदीद हुई, जिसका नतीजा निकला कि अमीरुल मोमिनीन अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला ने मुतालबा किया कि आपकी खिलाफत अब मुझे दे दें, क्योंकि मेरे साथ आवाम की बहुत बड़ी तादाद है और मैं कार्य खिलाफत को आगे बढ़ाऊंगा। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई खबर की सदाकत जाहिर हुई और इमाम हसन रजी अल्लाह तआला ने उठकर बाकायदा अपनी रिजा से बगैर किसी प्रेशर में आए अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की बैत की, फिर इमाम हुसैन ने बैत की, फिर कैस रजी अल्लाह तआला ने बैत की और बाकायदा आपको अमीर मोमिनीन मुंतखब कर लिया गया। लेकिन उसके लिए शर्त रखी हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला ने कि एक ये कि मेरे वालिद के ऊपर सब वो शतम नहीं होगा, बाद में बुग़्ज़े अली ने उस जमाने में माज़ल्लाह आपके खिलाफ तानाज़नी शुरू कर देते थे, बुरा भला कहते थे, आखिर इसको खत्म किया जाए। दूसरा यह कि कूफा के बैतुल माल में जितना माल है वो हमें मिलेगा। अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला ने फौरन इन दोनों चीजों का वादा किया और रिवायत में आता है कि उस वक्त बैतुल माल में 5 करोड़ दराहिम थे, 5 करोड़ चांदी के सिक्के अमीर मुआविया ने आपकी खिदमत में पेश किए और फिर आपका सालाना वजीफा मुकर्रर किया 14 लाख दिरहम। इमाम हसन रजी अल्लाह तआला और सारी जिंदगी तोहफे तहाई पर खिदमतें फरमाते रहे। अब मैं आपसे सवाल करता हूं, देखिए गौर कीजिए, अगर अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला माज़ल्लाह सुम्मा माज़ल्लाह गलत होते, खाइन होते या आप में कोई नक्स होता तो क्या इन दोनों खानदान रिसालत के शेरों के बारे में आप ये गुमान करेंगे कि उन्होंने डर के बैत की थी? नहीं, उन्होंने अपनी मर्जी से अपनी रिजा से बैत की थी और जिसके हाथ पर बैत की जाती है वो वाकई बैत के काबिल हो जाए तो बैत की जाती है। अगर डर के ही बैत करनी होती तो फिर इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला ने यजीद की भी बैत फरमाते और अपने पूरे खानदान को शहीद ना करवाता, लेकिन आपने यजीद की बैत नहीं की। मालूम यह हुआ कि अमीर मुआविया की बैत इसीलिए कर रहे हैं कि वाकई वो इस काबिल है कि उनकी बैत की जाए। तो जिन्हें इमाम हसन इस काबिल समझे कि वो बैत के काबिल है, जिन्हें इमाम हुसैन इस काबिल समझे कि वो बैत के काबिल है, अब उनके ऊपर माज़ल्लाह कोई तानाज़नी करे तो इसीलिए हमारे अकाबरी ने लिखा और इमाम अहले सुन्नत रज़ी अल्लाह तआला ने इस कौल को नकल किया और इसे जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह की तरफ भी मंसूस किया जाता है कि जो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला को बुरा भला कहे, आप पे तानो तश्री करे, वो जहन्नम के कुत्तों में से एक कुत्ता। तो किसी की क्या मजाल एक सहाबी रसूल पे कलाम करते, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा तिर्मिज़ी की रिवायत है खुद हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए दुआ की, अल्लाह ताला इसको हादी बना दे, इसको महदी बना दे, इससे लोगों को हिदायत अता फरमा। हादी हिदायत देने वाला, महदी हिदायत याफ्ता को कहते हैं। और फिर अल्लाह ताला दुआ फरमाई कि अल्लाह ताला इसको हिदायत देने वाला बना दे। आप फरमाए जिसके लिए अल्लाह के नबी दुआ करते हैं, अल्लाह इसको हादी बना दे, हिदायत देने वाला, ये लोगों को हिदायत दे, से तौफीक अता फरमा, इसको महदी बना दे, हिदायत याफ्ता बना दे। बताइए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ मकबूल हुई या नहीं हुई? हर नबी मुस्तजाब दुआवात होता है, सहाबी सिफा की रिवायत सरकार फरमाते हैं हर नबी मुस्तजाब दुआवात होता है। क्या मतलब मुस्तजाब दुआवात? उस शख्स को कहते हैं जिसकी हर दुआ बारगाह इलाही में दर्जाए कबूलियत इख्तियार करती है। तो सरकार की यह दुआ अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला के हक में लाजिम कबूल हुई और अल्लाह ने आपको महदी बना लिया, हिदायत याफ्ता,
तो जो हिदायत याफ्ता हो वो कभी गुमराह नहीं हो सकता, और जो गुमराह ना हो उसको गुमराह कहने वाला खुद बहुत बड़ा गुमराह है। लिहाजा एक और अहम बात मैं अर्ज करता हूं, इसके नतीजा आपकी खिदमत में जिक्र करता हूं कि देखिए ये अक्सर जो हमारे पास सहाबा के वाकयात, इमाम हसन हुसैन के, दीगर खुलाफा के जो वाकयात आए हैं ये तारीखी हवालों से आए हैं। कुरान तो अल्लाह ताला का कलाम है, इसमें किसी को शक नहीं हो सकता, वो कतई किताब है, उसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। इसके जमा में बड़ी एहतियात से काम लिया गया, जबर जेर पेश का भी फर्क नहीं हो सकता, इसलिए किसी हिफाजत का वादा खुद हमारे अल्लाह ने फरमाया है। फिर हदीसें जब जमा हुई तो हदीसों के जमा में भी अकादरी ने बड़ी एहतियात से काम लिया है। ऐसा नहीं है कि हदीसें झूठी नहीं बनाई गई, ताबीईन के जमाने से ही हदीसें झड़ने वाले पैदा हो गए, झूठी हदीसें से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झूठ मंसूब करना लोग शुरू हो गए थे, जिसको मौज़ू हदीस कहते थे। तो हमारे अकाबरीन ने जब हदीसें जमा करना बाकायदा किताबी शक्ल में जमा करना शुरू की तो बड़ी एहतियात के साथ जमा की, और उस वक्त फिर एक फन ईजाद हुआ जिसको असमा और रिजाल कहते हैं, कि एक एक हदीस बयान करने वाले रावी के बारे में बहस की गई। जो हदीस को बयान करते हैं उसको रावी कहते हैं, रिवायत करने वाला। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी सहाबी ने सुनी, उनसे किसी ताबी ने, उनसे तबे ताबी ने, उनसे आगे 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 हत्ता के आप तक पहुंच गई। तो जितने हदीस को बयान करने वाले होंगे सब रावियान हदीस कहलाते हैं। तो असमाउ रिजाल एक फन का नाम है कि जिसमें इन रावियों के बारे में बहस होती है, और हमारे अकाबरीन ने ऐसे मामले में गीबत को जायज रखा कि जब मुसलमानों को धोखे से बचाना मकसूद हो, जब सही और गलत का इम्तियाज करने की जरूरत पेश आ जाए उसका गीबत भी जायज है। इसलिए आप असमाउ रिजाल की किताबें उठा के पढ़े, रावियों में जब बहस होती है तो एक एक रावी के बारे में लिखते हैं, बाद ये झूठा था, कज़्ज़ाब था, और ये मनहूस था, पत्नी क्या खबीस था, पत्नी क्या क्या उसके बारे में लिख देते हैं, वो गलत लोग होते हैं उनके बारे में लिखते हैं। यानी हदीस के जमा करने में भी बड़ी एहतियात की गई और एक एक शख्स के बारे में बहस हो गई। लेकिन जब मामला आया तारीख का तो इसके जमा में इतनी एहतियात से काम नहीं लिया गया। मौर्खीन ने जिससे जैसा वाकया मिला अपनी किताबों में लिख दिया। कहने वाला कौन है? वो बादशरा है या बेशरा, नमाजी है या बेनमाजी, झूठा है या सच्चा, उन्होंने परवाह नहीं। यहां से रिवायत में उसको डाला, यहां से रिवायत में उसको डाला, यहां से रिवायत में उसको डाला। तो तारीखी हवालों से जो चीज आपके पास पहुंचेगी वो इतनी ऑथेंटिक, इतनी मुस्तनद नहीं होती है, वो इतनी काबिल एतबार नहीं होती है जितना कुरान और हदीस है। यही वजह है कि हमारे इमाम आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यजीद के हजार हा कुफरियात के बावजूद उसे काफिर नहीं फरमाया, कफ़े लिसान फरमाया, ज़बान बंद। आला हजरत इमाम नसर से सवाल हुआ कि यजीद को काफिर कहना जायज है कि नहीं? आपने फरमाया कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह के नजदीक वो काफिर है, तो लिहाजा कोई अगर इमाम मालिक रहमतुल्लाह के इस रास्ते में चलते हुए उसे काफिर कहे तो कोई मसला नहीं है। लेकिन हमारे इमाम आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी जबान इस सिलसिले में बंद रखी, उसको काफिर नहीं कहा, गुमराह कहा, फासिस है, फाजिर है, काफिर नहीं कहा। क्यों? उलमा इसकी वजह यह बयान करते हैं कि उसके बारे में जो रिवायात आई है वो तारीखी हवालों से आई है, और तारीखी हवालों में इतना जमा करने में एहतियात से काम नहीं लिया गया। हो सकता है किसी ने जरा ऊपर नीचे कर दिया हो, तो इस तरह की गैर मोतबर चीजों पर बुनियाद रखते हुए कम से कम किसी को काफिर नहीं कहा जाएगा, तो इमाम आजम ने एहतियात करवाया। ये मैं आपको समझा रहा हूं इतनी बात इसलिए कि अब हमारे जो अकाबरीन से मुताल्लिक बहुत सारी बातें आप तक पहुंचती हैं, जो आपके सामने बयान करें उसको सबसे पहले कहें इसका तारीखी हवाला क्या है ये बताइए। ये कुरान से साबित है, हदीस से साबित है, या मुअर्रिखीन की कुतुब से साबित है? अगर वो कहे कि कुरान से साबित है, दलील लाओ, हदीस से साबित है, हवाला बताओ, और अगर वो कहता है कि ये मैंने किसी तारीख की किताब में पढ़ी है, तो आप कहें कि फिर अगर ये सहाबी के खिलाफ हम इसका यकीन नहीं करते। खत्म बात, सहाबी के खिलाफ है हम इसे यकीन नहीं करते, इसलिए कि मुअर्रिखीन ने हर किस्म के लोगों से रिवायतें ली हैं,
ऐसी ऐसी रिवायतें आप पढ़ेंगे तो आप दिमाग पकड़ लेंगे कि लिखा क्या है इसके अंदर। सहाबा तक तो गालियां लिखी हुई है बाज लोगों ने, मतलब जो रिवायत नकल कर दी कर दी, कि भाई बाज ने ऐसा भी कहा, बाज ने ऐसा कहा, बाज ने ऐसा कहा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मजहब आले सुन्ना वल जमा बहुत ही मुअद्दब मजहब है, बड़ा मुहज्जब मजहब है। हम लोग बड़ा अदब करते हैं, एहतराम करते हैं, और इसका ये रंग हमारे अकाबरीन की बरकत से हम तक पहुंचा है। अगर आप ये कहें कि हम बरह रास्त तारीख हवालों में जाके पढ़ेंगे ना, आप दो दिन में गुमराह हो जाए तो आप मेरा नाम बदल दीजिए। इस कदर गलत किस्म की रिवायात जमा है, ये तो हमारे अकाबरीन की करम नवाजी है कि उन तमाम रिवायात को देखने के बाद उन्हें पहले कुरान और हदीस पर पेश किया, जो कुरान और हदीस के मुआफिक थी उसे कबूल किया, और जो कुरान और हदीस के खिलाफ थी उसको पीछे कर दिया। इसीलिए बेहतर ये है फसल तुम्हारा, अगर तुम नहीं जानते तो अहले इल्म से सवाल करो। हमारे बाद भाई कहते हैं मैं खुद तहकीक करना चाहता था, रिसर्च करना चाहता था। तहकीक की तेज आपको हासिल दी है, अभी आपने ना कुरान पढ़ा है ना हदीस पढ़ी है ना आपने किसी चीज के कवायद और जवाबित पढ़े हैं। बिल्कुल यूं समझ लें जैसे ना किसी से होता फोरी सीखी हो, ना किसी ने तैरना सीखा हो, ना कभी वो पानी में उतरा हो, और वो खड़े होकर दावा करे कि इंशाल्लाह तो हीरे निकाल कर ही लाऊंगा और समुद्र में डुबकी मार दे, बचेगा गया काम से। इल्मी समुद्र बहुत खतरनाक है कि उसमें मौत है जाहिरी हयात की और इसमें मौत है इंसान के ईमान की। इसलिए कभी भी खुद आप मुताला करने की कोशिश ना करवाएं, हमारा मशवरा ये होगा, क्योंकि तारीख के हवाले बाज़ात इतने अजीब और गरीब किस्म से लिखे होते हैं और उसकी वजह मैंने आपको बयान कर दी कि क्यों। देखिए बनी इसराइली रिवायात के बारे में हमारे उलमा ने तीन मजाहिब बयान किए। बनी इसराइली रिवायात वो है कि जो यहूदियों से सीना बसीना चलती हुई आ रही है, अगर वो रिवायात हमारे कुरान और हदीस के मुआफिक होंगी हम कबूल करेंगे, अगर कुरान और हदीस के खिलाफ होंगी उसे रद्द करना वाजिब है, उसको बयान करना हराम, और अगर ना मुखालिफ है ना मुआफिक तो उसने हमारा हमें इख्तियार किया गया, चाहो तो बयान करो चाहो तो खामोश हो जाओ। तो उन बनी इसराइली रिवायात के बारे में उलमा यह फरमाते हैं कि जब तक किसी उलमा से आलिम से सही मुफ्ती से तस्दीक ना कर ले उसे कभी भी आगे बयान नहीं कीजिएगा, वरना उसमें भी ईमान का खतरा है। जैसे आपने जाहिलों का सुना होगा कि अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी हुई जिसम में कीड़े पड़ गए, हत्ता के कीड़ा जमीन पे गिरा तो खा के उसको दोबारा अपने ऊपर डाल लिया। शायद आपने बहुत सोने सुना हो, झूठी रिवायत है, क्योंकि नबियों को कभी कोई ऐसी बीमारी नहीं हो सकती है। मुसलमान अकीदा है कि जो लोगों के लिए काबिल नफरत, आपको जिल्दी बीमारी जरूर हुई हत्या की तरफ से आजमाइश हुई लेकिन काबिल नफरत नहीं, माजल्ला कोई कीड़े नहीं पड़े थे और कोई ऐसा नहीं था कि आपने उठाकर डाल दी। आप ये रिवायत भी पढ़ेंगे कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का एक दरबारी था, सिपा सलार था, उसकी बीवी बड़ी खूबसूरत थी तो दाऊद अलैहिस्सलाम की निगाह उस पर पड़ गई तो आपका दिल उसकी तरफ माइल हो गया, तो आपने उसको एक जंग में भेज दिया ताकि ये मारा जाए, वो मर गया तो उसकी बीवी से शादी कर दो। ये रिवायत भी आपको मिलेगी, या तो ये रिवायत भी मिलेगी कि मूसा अलैहिस्सलाम एक शख्स के पास से गुजरे और आपने अल्लाह की अता से जाना कि इसकी छह माह के बाद इंतकाल हो जाएगा, तो आपने लोगों को बताया कि छह महीने बाद इसका इंतकाल हो जाएगा, पता चला कि वो तो आठ महीने हो गए नहीं मरा। वह पूछो भी तुम क्यों नहीं मरे, कैसे हो गया? तो उसने कहा कि मैंने कुछ रोटियां सबका की थी, कहा अच्छा ही उसी की बरकत है। आप अंदाजा फरमाएं, यानी नबी का इल्म इतना नाकिस कि वो छह महीने बाद कह रहा है, खबर दे रहा है कि छह महीने बाद इंतकाल हो जाएगा और सदके से मौत टल गई, आगे बढ़ गई और नबी ने कहा अच्छा भी वाकई ऐसा हो गया, मुझे पता नहीं था। आप अंदाजा कर, नबी का जहल कभी साबित हो ही नहीं सकता, क्योंकि नबी जब मुस्तकबिल की खबर देता है तो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की खबर देने से ही देता है, उसकी खबर को झूठा करार देने का मतलब माजल्ला झूठ को अल्लाह की तरह मंसूर करना है। तो ये आला मैं समझाना चाहता हूं कि देखिए समझदारी होशियारी और बाज अवकात अपने आप को तकब्बुर और गुरूर में मुब्तला होकर बड़ा समझना ये इंसान को तबाह कर देता है, खुसूसन अकाबरीन के मामले में आजजी इनके सारी अदब एहतराम बस इसको काम कर रखे हैं। जिसे मैंने अर्ज किया अगर आप यूट्यूब पर कभी विजिट करें तो कभी भी आप ऐसी किसी उस पर क्लिप को ना देखें जिसके ऊपर लिखा होगा कि माजल्ला मेरे मुआविया ये थे वो थे, आप अगर उसको सुनेंगे
तो मसला ये होता है कि हम होते खाली ज़हन, मालूमात तो होती नहीं। जब हम वन साइड बात सुनते हैं तो वो क्लिक कर जाती है फौरन ज़हन में, एकदम लग लिए जाकर। उसका रद्द करने के लिए आपके पास मवाद नहीं है क्योंकि हमने मुताला नहीं किया हो। अच्छा, हम ये चाहते हैं इसका रद्द मुझे मिल जाए, उसके लिए आप उलमा से बाज़ार रुजू करते हैं, जवाब नहीं मिलता। हर एक ज़हनी तौर पर तो जवाब के लिए तैयार नहीं है ना, ना हर बात का जवाब हर शख्स के ज़हन में हर वक्त मौजूद होता है, ना हर एक को आलिम अवेलेबल होता है। आपने सवाल किया, दो चार जगह नहीं मिला, अब क्या होगा? आप हर तरफ से मायूस होकर कहेंगे ये जो बात है शायद सही है, और बस यही तबाही है ईमान का जरिया और सबब है। मैं कई दफा झुके गया हूं, चार दफा हो गए। आपको हैरत होगी कि वहां पर, मैं किसी का नाम नहीं लेता हूं, लेकिन बड़ी बहुत बड़ी इल्मी शख्सियत है, इतनी बड़ी इल्मी शख्सियत है कि पाकिस्तान में भी उनको बहुत जानते हैं। मैं उसका हवाला नहीं दे रहा हूं, हवाला दे दूंगा फौरन जान लिया। मेरा मकसद समझाना है, वो इल्मी शख्सियत जब मैं पिछली दफा मीडिया वहां पे यूके गया, मीडिया पर बैठकर चैनल पर बैठकर ये साबित कर रहे हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला का मकाम और मर्तबा पीछे है, हजरत अली करमल करीम का मकाम ज्यादा है। हालांकि जमूर उलमा के नजदीक सहाबा इस पर मुत्तफिक के बिल इत्तिफाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस उम्मत में सबसे अफजल तरीन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इनके बाद उमर फारूक, फिर उस्मान गनी, फिर हजरत अली करमल्लाहु वजहहु करीम। ये जो कव्वाली पढ़ते हैं, दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर, ये भी अली दा पहला नंबर है, अली दा चौथा नंबर है। हमारे सहाबी हैं, हमारे सराखों में सरदर के ताज है, लेकिन ये बड़ी चलाकी से बाज़ अवकात चीजें जो है वो हमारे दरमियान इस तरीके से राइज की जाती है, जबान पर आम लोगों की जबान पर आ जाता है। अच्छा, ये वैसे कोई फजीलत का मामला, कोई कुफर इस्लाम का मामला नहीं। हाँ, कोई ये कहे कि हजरत अली करमल्लाहु वजहहु करीम नबियों से भी अफजल है, जैसे बाज़ों का अकीदा है, वो तो काफिर हो जाएगा, गैर नबी नबी से कभी अफजल नहीं हो सकता, ये कुफर है कहना। लेकिन एक सहाबी को दूसरे सहाबी पर फौकियत दे देना, ये ज्यादा ज्यादा गुमराह ही हो सकता है, कुफर नहीं हो सकता। लेकिन इतना इंपॉर्टेंट मसला भी नहीं है कि आप मीडिया में बैठकर किस अंदाज से बयान करें कि जिसकी वजह से लोगों के जहन में अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में मनफी तसव्वुर पैदा हो और हजरत अली करमल्लाहु वजहहु करीम की बरतरी साबित हो जाए। देखिए, बरतरी साबित करने के लिए दो तरीके होते हैं, एक बड़े अदब और एहतराम के साथ, और एक ऐसा, इन दोनों का अदब एहतराम, लेकिन आपके ये ज्यादा ये कम। जैसे हम कहते हैं अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तमाम सहाबा से अफजल है, लेकिन तमाम सहाबा हमारे सर के ताज है, एक अच्छा तरीका है, फजीलत दे दी आपने, लेकिन बाकी का अदब एहतराम है। और एक फजीलत देने का तरीका यह होता है कि एक को फजीलत दो और दूसरे के अंदर ऐसे उलूब और नकाइस बयान करो कि जिससे साबित हो जाए कि मैं जिसको फजीलत दे रहा हूं वाकई वो काबिल फजीलत है और ये इस काबिल नहीं है। ये बड़ा खतरनाक मामला है, इसलिए एक सहाबी में बरह रास्त तान भी हो सकता है, और आजकल यूके के अंदर यही फाइट चल रही है, और वो मीडिया पर बैठकर फाइट चल रही है। एक हजरत अली करमल्लाहु करीम को बुरा कहता है, दूसरा अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला का गलत कहता है, और कहने वाले भी अहले इल्म हैं। अब आप सोचिए, अहले इल्म को जरा ऊंच नीच फिर भी समझते हैं, लेकिन जो अवामुन नास है, जो मुत्तबईन है, ये क्या समझेंगे? तो आप यकीन करें कि बाद लोगों को हमने खुद अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला के शान में गुस्ताखी करते हुए देखा। तो ये आपको समझाना ये मकसूद है, किसी की कोई बुराई करना मकसूद नहीं, आपको मैं हकीकत हाल समझा रहा हूं कि ये दौर बड़ा नाजुक दौर है। इस दौर में अगर कोई किसी की भी गुस्ताखी करता नजर आए, मैं आसान सा उसूल आपको बता देता हूं, आप उससे अपना दामन छुड़ा दें, बस इसी में आपके ईमान की हिफाजत है। तो अल्लाह की शान में गुस्ताखी करे, अंबिया अलैहिस्सलाम में से किसी नबी की शान में गुस्ताखी करे, सहाबा कराम की शान में गुस्ताखी करें, वो आपका है ही, उससे आप बिल्कुल अलहदा हो जाए अगर आपको अपना ईमान बचाना है। वरना ऐसे ऐसे लोग हैं जो पीर बन के बैठे हुए हैं, और अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपने मुरीदीन के मजमे में गालियां बक रहे हैं। अब अंदाजा फरमाए सहाबी को गाली बकना, और उनके मुत्तबईन भी फिर अपने पीर साहब के तरीके में चल रहे हैं और वो भी गालियां बक रहे हैं, सहाबी को गाली बक रहे हैं।
صحابی کا مقام و مرتبہ کیا ہے بندہ دے گا؟ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ کوئی میرے صحابہ کے برابر نہیں ہو سکتا, تم اگر احد پہاڑ کے برابر بھی سجدہ کر دو تو میرے صحابی کے سترہ کیے ہوئے چند سیر کے بلکہ اس کے نصف کے برابر بھی نہیں ہو سکتا. مد غلط سرکار نے استعمال فرمایا, احد پہاڑ کے برابر بھی سجدہ کر دو اس کے برابر نہیں ہو سکتا. احد پہاڑ کتنا بڑا ہے؟ 4 میل کے فاصلے پر پھیلا ہوا ہے, 4 میل تک پھیلا ہوا پہاڑ ہے. وزن کا آپ اندازہ کر لو. سرکار نے فرمایا کہ اگر تم احد پہاڑ کے برابر بھی سجدہ کر دو گے میرے کسی صحابی کے ایک مد بلکہ اس کے نصف تک جو سجدہ کرنے کا ثواب ہے اس تک بھی نہیں پہنچ سکتے. اتنا مقام و مرتبہ. اور ہمارے اکابرین نے بیان فرمایا کہ بڑے سے بڑا ولی ہمارے صحابہ کے گھوڑے کے قدموں کی گرد کے برابر بھی نہیں ہو سکتا. صحابہ کا مقام اتنا زیادہ ہے اس لیے کہ جن گھوڑوں نے صحابہ کرام کے تحت رہ کر جہاد میں حصہ لیا وہ گھوڑے بھی ہم سے افضل ہیں, اس لیے کہ انہوں نے اسلام کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا. اس لیے سرکار نے فرمایا جب کوئی جہاد پر جائے گا اگر اس کا گھوڑا پیشاب بھی کرے گا اللہ تعالیٰ اس پر بھی اس کو ثواب عطا فرمائے گا, وہ لیگ بھی کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی ثواب کا ترتب فرمائے گا. وہ چارہ کھلا رہا ہے, پیشاب کرنے کے لیے ثواب, لیگ کرنے کے ثواب, اللہ تعالیٰ میرے صحابہ کو ہر چیز کا ثواب عطا فرمائے گا. تو اس لیے میرے پیارے بھائیوں کوشش یہی کیجیے کہ بالکل اپنے آپ کو ریزرو رکھیں, اپنے بچوں پہ نگاہ رکھیں, کسی ایسے شخص کی صحبت میں نہ رہیں کہ جن کی صحبت میں رہنے کی وجہ سے بچے گستاخ بنے. اپنے گھر میں ہو سکے تو صحابہ کرام علیہ رضوان کے بارے میں, انبیاء علیہ السلام کے بارے میں تھوڑا سا لٹریچر رکھیں تاکہ گھر والے پڑھیں. ہو سکے تو آپ ایسے اجتماعات میں بچوں کو لے کر جائیں جس میں صحابہ کے فضائل ذکر کیے جا رہے ہیں, خصوصاً وہ صحابہ جن میں خدا نہ خواستہ کسی وجہ سے وہ گستاخی کرتے ہوئے تان و تشنی کرتا ہے, تاکہ ہمارے بچے شروع سے ہی ان چیزوں کو سن کر اپنے ذہن میں بٹھا لیں. اپنے ایمان کی حفاظت اور بچوں کے ایمان کی حفاظت کرنا انتہائی ضروری ہے, ورنہ اگر خدا نہ خواستہ گستاخی کے مرتکب ہوئے تو ہلاکت ہی ہلاکت ہے. اور یہ یاد رکھیں کہ جب انسان کسی ہلاکت میں مبتلا ہوتا ہے تو کوئی پہلے بہت بڑا کوئی دھماکہ یا اعلان نہیں ہوتا. بعض اوقات ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں تو کبھی کوئی گستاخی نہیں کروں, میں کیسے کر سکتا, صحابیوں کا ہے, صحابیوں کو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں. جتنے ابھی کر رہے ہیں یہ بھی پہلے ایسے سوچتے تھے. خودکشی کرنے والا اخبارات میں آپ پڑھتے رہتے ہیں, آپ جانے کاری سے بتائیں کیا اس نے کبھی پہلے سوچا ہوگا کہ میں خودکشی کرنے لوں, کہ میری موت خودکشی سے ہوگی؟ نہیں. لیکن حالات ایسے بن جاتے ہیں کہ وہی شخص جو خودکشی سے نفرت رکھتا تھا, جو شاید پہلے اخبار دیکھ کے کہتا تھا دیکھو یار خودکشی کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں لوگوں, کیا ہو گیا ہے, وہ خود خودکشی کر لیتا. تو اس لیے خدا نہ خواستہ اپنے بارے میں یہ آدمی سوچے کہ انشاءاللہ مجھے کچھ نہیں ہو سکتا, ایسا نہیں. بڑی اپنی حفاظت فرمائے, علماء اہل سنت کے قریب رہیں, علماء اہل محبت کے قریب رہیں اور ان سے گائیڈ لائن لیتے رہیں. تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں, کاتب وحی ہیں, انہوں نے سرکار کی زیارت کی ہے, سرکار کی زیارت کا شربت پیا ہے. سرکار نے یہاں تک فرمایا کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے حق دیکھا, اور جس نے مجھے خواب میں دیکھا ان قریب وہ اپنی ظاہری آنکھوں سے مجھے دیکھے گا. آپ بتائیں خواب میں دیکھنے والے کا اتنا درجہ ہے تو جس نے حالت حیات میں نبی کو دیکھا اس کا مقام کتنا بلند و بالا ہوگا. تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درجات کا اندازہ ہم نہیں کر سکتے ہیں. میدان محشر میں ایک آخری بات یہ کہ بیان کو اختتام کی طرف لاتا ہوں, کیونکہ میں بہت معذرت چاہتا ہوں یہ وقت ایسا شاسن میں, کبھی ہماری ریکارڈنگ بھی ہے اس کے بعد لائیو پروگرام بھی ہے جو ٹی وی پر, لیکن قاری صاحب ہمارے شاگرد نے انہوں حکم فرمایا تو میں حاضری کا شرف حاصل کر لیا, اس لیے زیادہ دیر میں بیان لمبا نہیں کر سکا. تو میں معذرت چاہتا ہوں, آخری بس میں بات عرض کر کے اپنا بیان اختتام پذیر کرتا ہوں. یہ دیکھیے ایک اور سمجھانے کے لیے میں عرض کرتا ہوں, میدان محشر ہوگا, اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو وہاں پر جمع فرمایا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے عالی شان کے مطابق جب تک میں جنت میں داخل نہ ہو جاؤں پچھلے تمام نبیوں پہ جنت حرام, اور جب تک میری پوری امت داخل جنت نہ ہو جائے پچھلے تمام امتوں پر جنت حرام. ترتیب یہ ہوگی کہ پہلے سرکار جائیں گے, پھر انبیاء علیہ السلام, پھر سرکار کے تمام صحابہ جائیں گے, پھر پچھلی امتوں کے انبیاء علیہ السلام کے ساتھ اور قریب رہنے والے جائیں گے, ان کو حواری کہا جاتا تھا.
फिर इस उम्मत के औलिया इज़ाम, फिर पिछली उम्मत के औलिया इज़ाम, फिर इस उम्मत के मोमिन मोमिनात, फिर पिछली उम्मत के मोमिन मोमिनात, फिर इस उम्मत के फुस्साक फुज्जार, और फिर पिछली उम्मत के गुनाहगार जाए। फोकस हमें हो। अब मैदान महशर में आप सोचिए कि जिसने दलाइल कसीरा को नजरअंदाज करते हुए कुरान में अल्लाह तबारक व तआला के तमाम सहाबा कराम से रिजामंदी के ऐलान को नजरअंदाज करते हुए बगावत का रास्ता इख्तियार किया, सहाबा को मामला डाली दी, अपने मुत्तबईन को उस गलत चीज के ऊपर लगा दिया, जब ये वहां पर मौजूद होगा दयादारी से बताइए क्या इसकी मर्जी के मुताबिक सहाबा कराम के साथ फैसले होंगे? नहीं। अल्लाह ने कुरान में बयान फरमा दिया अल्लाह उनसे राजी और वो अल्लाह ताला से राजी, उनके लिए जन्नत की बिशारतें हैं। एक आम अल्लाह ने अपने दोस्त के बारे में फरमाया अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, खबरदार बेशक अल्लाह के दोस्तों को ना कुछ खौफ है और ना वो गमगीन होंगे। जब औलिया का ये मकाम है तो सहाबा का मकाम क्या होगा? उस वक्त सोचिए कितनी शर्मिंदगी होगी, कितनी नदामत होगी। वहां पर अल्लाह तबारक व तआला ने उस शख्स को खड़ा करके और अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला को सामने खड़ा करके और फिर फैसला करवाया कि साबित कर कि अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अनहु माजल्ला ऐसे ऐसे थे, तो कैसे साबित कर सकेगा? क्या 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 मैंने सुलह किताब में पढ़ा था, सुलह किताब में पढ़ा था, तो फिर झांक कर देख लिया। हजरत उसामा रजी अल्लाह तआला अनहु एक जिहाद पर गए, बुखारी की रिवायत है, जंग हुई, काफिर सामने आया, आपने तलवार निकाली, उसने कलमा पढ़ दिया, आपने तलवार मारी, गर्दन आवाज़ सहाबे किराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आके मामला किया, ऐसा ऐसा हुआ, सरकार जलाल में आ गए, उसामा को बुलवाया, आपने फरमाया जब उसने कलमा पढ़ दिया तो तूने उसे क्यों मारा? उसने तो मेरे तलवार के खौफ की वजह से कलमा पढ़ा था। सरकार ने फरमाया उसामा क्या तुम उसका दिल चीर कर देखा था? और इतनी दफा उसामा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं सरकार ने इतनी दफा फरमाया, इतनी दफा फरमाया कि मैंने दिल में सोचा कि काश मैं इससे पहले मुसलमान ही ना हुआ होता, ये मैंने क्या कर दिया। तो हमारे सरकार ने क्या फरमा रहे हैं, अभी एक शख्स ने कलमा पढ़ा है वो सहाबी नहीं बना, उसने एक सहाबी की ज़ियारत की, ताबेई है, सहाबी ने उसको मार दिया और इश्तिहादी खता है, इसलिए सरकार ने उसामा रजी अल्लाह तआला को कोई सजा नहीं दी है, इश्तिहादी खता थी, लेकिन इजहार नाराजगी तो फरमाया। एक शख्स जो कुफर में जिंदगी गुजारे और एक मरतबा तलवार के जाहिरी तौर पे तलवार के खौफ से चलना पड़े, अल्लाह के नबी उसके बारे में फरमाए तुमने उसको कत्ल किया, गलत किया। और जो सहाबी नबी करीम के कलमा पढ़ के कातिब वही बन जाए, सरकार के साथ जिहाद करे, सरकार के नाम पे अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो, उसे गालियां दी जाए। अब मैदान माशा में अल्लाह तआला ने फरमाया तूने चीर कर देखे थे हालात, तू माजी में चला गया था, बता तूने कैसे जाना, किताबें पढ़ी थी, कुरान नहीं पढ़ा? रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, मैंने ऐलान किया था कि अल्लाह तआला इनसे राजी है, अल्लाह से राजी। और ये ऐलान मैंने आपको पहले बताया, ये सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का ऐलान नहीं है, ये कलाम इलाही है और कलाम इलाही अजली है। अल्लाह ताला तमाम सहाबा के हालात जानने के बावजूद अजल से ही रिजा का ऐलान फरमा रहा है, तो जिनसे अल्लाह अजल से ही राजी हो गया आप और मैं उससे कैसे नाराज हो सकते हैं कि महबूब का महबूब हमारा महबूब और महबूब का दुश्मन हमारा दुश्मन, अल्लाह हमारा महबूब, अल्लाह के तमाम सहाबा हमारे महबूब, तो हम कैसे हो सकता है कि उनके लिए ताना तशरी कर रहे। तो लिहाजा मैदान महशर में ऐसे लोग इंतहाई शर्मिंदा होंगे, जलील होंगे, रुस्वा होंगे, जिन्होंने फकत लोगों के दरमियान थोड़ी सी इज्जत हासिल करने के लिए, जरा अपनी इंफरादी हैसियत कायम करने के लिए एक सहाबी को ताना तशरी का निशाना बनाया, ये जलील होगा, शर्मिंदा होगा। और अकाबीर के कौल के मुताबिक अगर तौबा करके नहीं मरा तो जहन्नम के कुत्तों में से कुत्ता होगा, और आप और मैं वो कुत्ता बनना नहीं चाहता, बनना चाहता है अपने वो कुत्ता, जानना भी कुत्ता, हम तो दुनिया भी कुत्ता नहीं बनना चाहता, हमें तो अगर उस्ताद सामने खड़े कहे कि कुत्ते सबक याद नहीं किया तो हमें वो बुरा लगता है, कुत्ते बने नहीं है, लफ्ज कुत्ता भी बुरा लगता है, तो जहन्नम भी कुत्ता बनना कैसे पसंद करेंगे आप अंदाजा करें। इससे अपने ईमान को मजबूत रखिए, अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला से मोहब्बत रखें, उनके इसाले सवाब के लिए एहतमाम करें, और फिर मैदान महशर में इसका बदला इंशाअल्लाह उनकी शफाअत की शक्ल में जाहिर होगा। अल्लाह तआला से दुआ है कि बिल्कुल सुना उसे याद रख लें, उस पर अमल कर लें और दूसरों तक उसे पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين।